एक छोरा था बे और उसका नया नया ब्याह हुआ था। तब उसकी बहू बोली मैं थोड़े थोड़े दिन में अपने घर आ जाए आऊँ। वो बोला ठीक से जाया, अपना घर का तो काम चल ले जाएगा, मेरी माँ कर लेगी, खेत का मैं संभाल लूंगा। तब वह जान लगी ना, और नहीं बोला उसने अब तू जाए पाछा मैंने याद करेगी। बोली और याद करूंगी। बोला तू करेगा, बोला और मैं भी करूंगा। हाँ तो वह बोली तूने समझ लिए जब तने छींक आवे ना, तो जब मैंने याद कराया है तो बोला ठीक है। तब बे वो तो सांझ ना अपना पानी पर चला गया और बेवड़ा सीला पानी में बढ़ा और उसका तो खांसी जो खाम सब के हो गया, छिकम छिक बावड़ा हो रहा। हाँ और छींक आवर नु कब बसी बे जब छींक आवे बसी बे तब वो घर तक आए इतना छिकम छिक अब न्यू कंधा बसी बे और उसका बाबू बे घोड़ ओ कब रे बैठा तो अपने बाबू दोहरा लिया कंधा कंधा बोला बसी बे का बाबू बोला अरे क्या बात क्या बसी बसी बोरी है। बोला बाबू जब तेरा आड़ी जाएगी जब मेरा बैठेगा। ठीक है, तेरे आड़ी जाएगी ना।